वो ये है कि छींक आए तो उसका जवाब दे, जो कि हदीस के अल्फाज थे, मैंने आपके सामने जो पढ़ी थी कि जो छींक आए तो उसका जवाब दे। तो अब छींक आए तो एक शख्स क्या कहे? अल्हम्दुलिल्लाह, ये वो कहे। सामने वाला क्या करेगा? फिर उसका जवाब देगा यरहमुकल्लाह, वो उसका जवाब देगा। फिर जिसने छींक ली और अल्हम्दुलिल्लाह कहा वो उसको जवाब देगा और कहेगा यहदिकल्लाह, और या यहदिकल्लाह व युस्लिह बालकुम, या अल्लाह यहदिक युस्लिह बालकुम, अल्लाह तुझे हिदायत दे। मतलब छींक लेने वाला अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए। वो शख्स उसको कह रहा यरहमुकल्लाह कि अल्लाह तुझ पर रहम करे, तुझे छींक आई थी, और वो जवाब देता है अल्लाह यहदिक यगफिरुल्लाहु ली वलक, ये कहेगा। या उसके अलावा यहदिकल्लाह व युस्लिह बालकुम, अल्लाह तुझे हिदायत दे, तेरे मामलात की इस्लाह करे। ठीक है, तो छींक आए तो छींक का जवाब देना ये मुसलमान का क्या है? मुसलमान पर